ये तो कुरान के मनाफी बात है नहीं। क्या कुरान ने नहीं कहा अल्लाह जो पोषणी, अल्लाह एहसान करने वालों से मोहब्बत करता है। क्या अल्लाह ने सूरह दहर में नहीं कहा सैयद मशकूरा, वो जो मेरी मोहब्बत में तुम करते हो ना मैं उसका अजर तुम्हें क्या दूंगा, सैयद मशकूरा बस मैं तो तुम्हारा शुक्रिया ही अदा करूं। दखल नहीं देता।
भरोसा करता है, भरोसा। अल्लाह भरोसा करता है। अब क्या हुआ, कमाल है, अल्लाह कितने नाज है। क्यों नहीं हुआ कुछ, बस आती चली, अंधेरा छाया, जमीन हिलने लगी, खून निकलने लगा और बात खत्म हो गई। क्यों, क्या अल्लाह का आदर हुसैन के लिए नहीं था, लेकिन अल्लाह चुप रहा। वजह, ओ भाई, अल्लाह चुप नहीं रहा, अल्लाह चुप नहीं रहा। कदर हुसैन पर अल्लाह ने फैसला कर लिया था, आदम को वापस लौटा दो मिट्टी में। आदम को वापस लौटा दो। जो ही ये सारे कुछ में राय आई, जलते हुए जहन में से सज्जाद ने आके तख्ती रेत पे पेशानी टिका दी, कहा तू ऐसी जमीन को तबाह करेगा जिसमें तेरा एक बंदा सजदा करता है। उसके कातिलों को सलाम करती रही, इन सब को
قتل حسین کے بعد مانے دے گی, قتل حسین کا فیصلہ پہلے ہوگا, اسی میں کوئی نہیں بچے گا. جو قتل میں راضی چلو, جس نے احتجاج کیا, ماتم کیا, گریا کیا, ہمیں بالکل ثواب نہیں چاہیے ماتم کا. اگر کوئی ثواب کی نیت سے ماتم کر رہا ہے تو اپنے آپ کو دھوکھا دے رہا ہے, کیونکہ ماتم ثواب کے لیے ہے ہی نہیں. کیوں؟ بی بی کیا کہہ رہی تھی, بابا میرے حسین پہ ماتم کون کرے گا, آپ بھی نہیں ہوں گے, علی بھی نہیں ہوں گے, میں بھی نہیں, بھائی بھی نہیں, کون کرے گا؟ کہا اللہ ایک ایسی قوم پیدا کرے گا. تو تمہارے پیدا کرنے کا مقصد ماتم حسین, اللہ نے کہا, اللہ نے کہا, رسول وعدہ کر دی تھی سے, میں ایک ایسی قوم خلق کروں گا, میں اللہ ایک ایسی قوم خلق کروں گا, خلق کروں گا جو اپنوں کو چھوڑ کر تیرے حسین پر ماتم کرے گی. تو ہمارے پاس کیا ہے؟ ہمارے پاس نیابت خدا ہے, یعنی ہم وہ, چلو میں سیدھا کہہ دیتا ہوں, کوئی وہ تھوڑی ہے, سیدھا تمہیں بتا دیتا ہوں, اللہ اپنے کمالوں کی وجہ سے حسین پر نہ رو سکتا ہے نہ ماتم کر سکتا ہے, اس نے تمہیں خلق کیا کہ اس کی نیابت کرو. بہار میں
जन्नत हूर गुलामान मक्खी नहर दूध नहर ये फल ये अंगूर ये हूरे ये गुलामान ये सब पैदा हुए हैं। बल्कि मेरी दाढ़ी में भी खबर पड़ी इसमें यह हदीस सब ने देखी कि हुसैन के चेहरे से हूर गुलामान नहरे नदियां जो भी जन्नत का सामान है जन्नत बनाने के लिए वो सब हुसैन के चेहरे की तजल्ली से खल्क हुआ है। तो अब जो हुसैन के चेहरे से शय खल्क हुई हो वो तो तुम्हारे आमाल के जना सजा पे अल्लाह ने उसके चेहरे के नूर से खल्क की है उसे हुसैन लेके क्या करेगा।
ہمیشگی میں معصوم سے پوچھا گیا, چلو میں یہاں رہ نہیں پایا تمہیں ہدیہ کر دوں, اور مجھے الحمدللہ بے تھڑک ہو کے سنو, یقین کرو بیسوں صفحے دیکھ کر آتا ہوں کہ میرے بچے غلط چیز نہ لے کے اٹھے, میری ذمہ داری ہے دنیا و آخرت میں تاکہ میرے بچے شیروں کی طرح بات کر سکے, وہ ڈر کے نہ کریں, یہ پتا نہیں یار یہ بات ہوگی بھی کہ نہیں ہوگی, نہیں ڈنکے کی چوٹ پہ کہہ رہا ہوں کہ بلا جھجھک بات کیا کرو, ویسے بھی جس کا عجیب مولا اسے سینہ چوڑا ہی رکھنا چاہیے, اس کی محبت ہوگی گھوڑے کی,
अहम ये है कि कर्बला की जमीन हिल रही थी क्योंकि एक ही वक्त में तीन इमाम उस पर कदम रखने वाले थे।
حسین نے آ کے وقت کے امام نے زمین کو چھوڑ دیا. سمجھ رہے ہیں ہمیں بات سنی؟ اب حسین نے کربلا کو پسند کیا, اللہ کی توحید محفوظ رکھنے کے لیے. اب ایک جملہ کہوں, ویسے بھی تم جملے رسید نہیں کرتے جب تک میں کینٹا رگڑا نہ دے. شارٹ سن کے تکے ہیں تو صرف بند کرو. ملک صاحب اس کا مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں زیادہ کہنا چاہتا ہوں, آپ ایک ایک جملے پہ مجھے روکیں گے, حیران ہوں گے اور آگے نہیں بڑھنے دیں گے, تو میں تو یہی سمجھوں گا نا کہ پلے نہیں پڑا. ٹھیک ہے نا جی؟ پھر میں دوبارہ شروع کرا دوں تاکہ بات ضائع نہ ہو, بات ضائع نہ ہو. ٹھیک ہے نا؟ اب وہ چلے آپ تو نہیں ہونے دیں گے, بڑے بغلوں میں بہت ساری ٹیم ہے. میں جملے حدیث کرنا چاہتا ہوں بچوں کو کہ یاد رکھنا,
बीबी ने ये नहीं कहा, बल्कि बीबी ने कहा हुसैन तू अल्लाह की तौहीद पर अल्लाह से ज्यादा फिक्रमंद लग रहा है। मुझे मानने वाला ये न कहे कि मैं
مصر سے آیا بلکہ وہ کہے میں کربلا گیا تھا کربلا سے آیا
माशाल्लाह बेटा जिथे जिथे जगह मिलती है बैठ गया सारे मोमिनों की अपील है जिथे जिथे जगह मिलती है तो जे थोड़े जे नौजवान की अपील है थोड़े थोड़े अगर आ जाओ कि पिछू मतलब जी जे पिछले बैठ सकन क्योंकि खाली जगह जी थोड़ा मेहरबानी करो नौजवान के थोड़े थोड़े अगर आ जाओ बड़ी मेहरबानी कल नौ मुहर्रम ठीक 10:30 बजे असमें शुरू कर हो जाएगी और ठीक 2:30 बजे शबीर जुलजना बरामद होएगी और पेटियाले चौक के बीच अलामा मुश्ताक नकवी साहब खिताब फरमाएंगे एक ऐलान भी सुन लो बारिश से आगे लगे ने वी मॉडल बमकाम सैयद मजहब हुसैन शाह मजलिस साहिबान रखत हो रही है जिस दे विच बेहतरीन पढ़ने वाले मौला दे उलमा और जाकरीन क्योंकि इश्तिहार लग गया सारे पढ़ सकते ने असा टाइम में थोड़ा जहा टाइम की पाबंदी ना थोड़ा जहा ना सारे नहीं जा सकते लेकिन बार इश्तिहार से लगे ने 8 सफर इसे इमाम बारगाह दे विच ठीक सुबह 8 बजे मजलिस शुरू हो जाएगी 8 सफर जिस दे विच पढ़ने वाले ने बेहतरीन मुल्क के नाम पर जाकरीन भी सारे और तुहाडे नाम पर वो भी इश्तिहार लगे है गेट के उत्ते एक सलवात पढ़ लो मुहम्मद वाले मुहम्मद की जात ने देर तक शाह साहब आने दे मैं है तबीयत का सिद्धा सुना सारे की तबीयत है एक कसीदे वाली सलवात पढ़ो मुहम्मद वाले एक बार फिर बना लो आवाज पीछे बार एक दारी कसम है खुदा की ऐसा है कोई पाबंदी नहीं शिया है सुन्नी है क्रिश्चन यानी कोई इंसान हो गए सही उस वास्ते दर खुला है कोई किसी को ममानत नहीं जब मंगना में हो गए थे इसे दर तो मुंगो आजज होकर मुंगो तो सब कुछ मालिक दे देने
जो मैं दसा लगा चाहूँ कि अली का और मामा को सुने ना कि एक बार ना चाह सचमे कुरान का सवाल है और मैं मिला क्या मैं तुम मेरा इम्तिहान लिया मैं थोड़ा लैन लगा जिते मैं लफ्ज अली सरकार का ना चाह ना उसे तुम सारे रल के अगर अली सरकार का ना लो दे कि किन्ने खत्मा का कुरान हो जाएगा क्यों जी Thank you.
जो कष्ट में खला को बहा लेता
जात का सामान चाहिए, कश्ती हो, बादबाह हो, निगेबान चाहिए और कश्ती के तैरने के लिए भी तूफान चाहिए। लेकिन ये मौजूदा है शाह मशरकैन का, पुष्टि प्रत्येकता है सफीना हुसैन का। जनाब के सामने सैयद अबू रसूल शाह साहब कारियल के साहब मौलाना की जिंदगियों में वो अपने मखसूस अंदाज नाल जिक्र फजाइल और साहब बयान फरमाएंगे। सारे मिलकर नारा है हैदरी। सवाल सारे सवाल नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी, मोहम्मद वाले मोहम्मद की जात सलवात और दुआ। अपने अपने बीमारों की सेहत और सलामती वास्ते और अपने अपने मरहूमीन के बुलंदी दर्जात वास्ते सलवात खड़े दिल दलाल पढ़ो। सुबह नौ मुहर्रम है और बादशाह की शबीर की ज्यारत है। अलामा हुसैन नबी साहब इनकी दो पढ़ते और दो तो पौने तीन बजे तक जनाब जाकर आसिफ रजा गोंदर साहब और शबीर जरूर जनाब ग्राम दे और पहला भी मदान दो तीन हुसैन के हैं जोड़े फरमान दे। मेहरबानी करनी है सुबह का मेन और मरकजी दिन ने कोशिश करके टाइम नीचे सलवात बुलंद वाल प्रोत्साह कर दिया। रसूल पाक को ये कैसे मुंह दिखलाएंगे, रसूल पाक को ये कैसे मुंह दिखलाएंगे और सोए हुए नसीब को ये कैसे जगाएंगे, और सोए हुए नसीब को ये कैसे जगाएंगे। बहिश्त पर भी लगा होगा अलम गाजी का, इमाम बाड़ा समझ कर ये भाग जाएंगे। रखे आबादशाद रखे आज लगता है तुम क्योंकि मकबूल शाह साहब के कम जुलूस आए तो थोड़े दिन थके लगते हो, थकना नहीं, थोड़ा थोड़ा मेरे नाल बोलना है, थोड़ा जहा मैं जनाब के सामने हाजिर हाँ। सलवात पढ़ने वाले नाल बड़ा पाक दे
के नी में खड़े सी भवन एक दफा मिलके सलवा पढ़न दवा लो प्रभु तो
घर जा के अपनी बहन के निकाह कर, जब रखना बहन न निकाह कर। आता गुरु साहब मैं इंज नहीं कर सकता, मेरा जमीन इजाजत नहीं देता। गुरु उस वक्त उसके पास वेख क्या था, इसे जमीन का नाम हुसैन है। Hussain Nadir।
का शुक्रिया अदा कर। अज घर बहना है, रिश्तिया का पता लगता है, यह साड़ी माँ है, यह साड़ी बहन है, रिश्तिया का पता लगता है, बाबा शाह जी पहचान होंगी, ये साड़ी माँ है, ये साड़ी बहन है, ये साड़ी बीवी है। उस वक्त करबला वाले पासे मुंह करके हुसैन की अम्मा का शुक्रिया अदा किया कर। सारी कायनात के नबी है, पांच बारह से चौदह वास्ते सारी कायनात बनी, अल्लाह जो कुछ बनाया इन्होंने वास्ते बनाया। अल्लाह प्यादा है अगर मैं इन्होंने ना बनाता, कायनात की कोई शहर ना बनाता। अल्लाह प्यादा है मैं एक छुपा हुआ हजाना था, जब मैंने चाहा मैं पहचाना जाओ, मैंने इनको बनाया। क्या बात है, कोई तो जनरल वाले बैठे हुए बादशाह हरामी हलाली की पहचान मिलती
यम सुबह नारे हैदरी हैदरी परे बनी हाशिम की जात है बाबा से गुलाम सबा के बगैर